हेलो दोस्त, मेरा नाम मुरलीधर कुमार इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। और ये देखिए होम थिएटर है। ये देखिए होम थिएटर है। इसमें जो है देखिए क्या प्रॉब्लम है। ये जो है होम थिएटर देखिए कौन कंपनी का है। हाइवन कंपनी का है। HP 6500। देखिए कि काफ़ी बहुत बड़ा है। ये जो है बेस जो है इसका बेस जो है बन रहा है। बेस इसका देखिए बन रहा है। बेस बन रहा है। और ये जो छोटा वाला स्पीकर है, ये छोटा वाला स्पीकर ये नहीं बज रहा है। बेस इसका बन रहा है। ये देखिए इसका बेस बन रहा है और ये छोटा वाला स्पीकर नहीं बज रहा है। तो मैं इसको ये देखिए खोल के रखा हूँ, तो इसको चेक कर लेता हूँ क्या प्रॉब्लम है। तो इसमें जो काफ़ी इसमें तो IC की प्रॉब्लम होती है। काफ़ी IC की प्रॉब्लम होती है। तो ये देखिए इसको जो है किट को होम थिएटर से निकाल लिया हूँ। आप देखिए इसमें क्या प्रॉब्लम है, मैं चेक करके दिखाने वाला हूँ कि क्या फॉल्ट है इसमें। तो ये देखिए किट कितना काफ़ी हैवी किट है। इसमें देखिए 7 IC लगा हुआ है। 20-30 IC 7 IC है। ये देखिए 7 IC लगा हुआ है इसमें। मैं गिन करके दिखा रहा हूँ। एक IC 2 3 4। ये देखिए चौथा IC जो है फटा हुआ है। ये देखिए वीडियो जूम करके दिखा देता हूँ। ये देखिए चौथा IC फटा हुआ है। और 5 6 7 चौथा IC फटा हुआ है। और देख लेते हैं इसमें कहीं और कोई तो प्रॉब्लम हो इसमें। तो ये देखिए काफ़ी बेस्ट क्वालिटी का है। मैं सबसे पहले इसका जो है एक एक करके IC चेक कर लेता हूँ। तो ये देखिए 1 नंबर IC से चेक करना शुरू करते हैं। तो मीटर का पॉइंट 1 में देखिए माइनस और ये प्लस पे रखे हैं 1। ये हो गया माइनस का पॉइंट और ये हो गया प्लस। तो मैं मीटर के बारे में भी अगले वीडियो में बताने वाला हूँ। तो ये देखिए माइनस हो गया। ये एक तो यहाँ पर रखेंगे और एक बारी बारी से चेक करते जाएंगे। ये देखिए हमारा मीटर। ये देखिए 1 नंबर IC चेक कर रहा हूँ। ये देखिए एक पहला पॉइंट ठीक है। अब दूसरा पॉइंट। ये देखिए दूसरा भी पॉइंट बता रहा है। फिर तीसरा भी ये देखिए ठीक है। चौथा पॉइंट ये ठीक है। फिर 5 पॉइंट ये भी ठीक है। अब इसी तरह से दूसरा ये देखिए ये ठीक है। ये भी देखिए ये ठीक है। और ये देखिए ये ठीक है तीसरा। और ये ठीक है। और ये भी देखिए ये भी ठीक है। दूसरा IC भी ठीक है। और तीसरा IC चेक करते हैं। ये देखिए ये ठीक है। और ये देखिए ये भी ठीक है। और ये भी ठीक है। और ये भी ठीक है। और ये देखिए ये भी ठीक है। और चौथा IC चेक कर लेता हूँ। चौथा IC ये देखिए ये देखिए पहला पॉइंट इसका भी ठीक है। और ये देखिए दूसरा पॉइंट जो है इसका नहीं बता रहा है। ये देखिए थोड़ा कम बता रहा है। और ये इसका दूसरा पॉइंट देखिए काफ़ी देखिए बहुत बता रहा है। इसका देखिए कम बता रहा है। ये तीसरा पॉइंट हो गया। ये तीसरा पॉइंट ठीक है। ये देखिए चौथा पॉइंट नहीं बता रहा है। चौथा पॉइंट नहीं बता रहा है। ये IC हमारा ख़राब है। 1 2 3 4 चौथा नंबर IC ख़राब है। ये देखिए
5वां पिन भी नहीं बता रहा है, 5 पिन नहीं बता रहा है, 4 नंबर का 5 पिन। अब आगे बढ़ते हैं, ये ठीक है। और ये देखिए ये भी नहीं बता रहा है 2 नंबर पिन। 5 नंबर आईसी का 2 नंबर पिन नहीं बता रहा है, और 3 नंबर, 4 नंबर, 5 नंबर ठीक है। और ये देखिए 6ठा नंबर ठीक है, ये देखिए ये भी देखिए ये भी ठीक है। ये भी देखिए ये भी ठीक है। हमारा जो है 4 नंबर और 5 नंबर आईसी जो है ख़राब है। 4 नंबर में देखिए, 4 नंबर में ये देखिए, ये पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट, चौथा पॉइंट नहीं बता रहा है, चौथा नहीं बता रहे, 5 बता रहे हैं, ये ख़राब है। और 6ठा पॉइंट 5 नंबर आईसी को चेक कर लेते हैं। ये देखिए 2 पॉइंट इसका ख़राब है, और ये सब आईसी सही है। तो ये देखिए इसमें जो है आईसी का प्रॉब्लम है, तो मैं आईसी लगा करके दिखाने वाला हूँ। तो ये देखिए आईसी जो है हमने किस तरह से, पहला आईसी तो निकाल लिए हैं, अब ये देखिए दूसरा आईसी किस तरह से निकाला जाता है। तो ये देखिए पेचकस जो है हम यहाँ पे जो है फंसा दिए हैं, यहाँ पे ये देखिए। उसके बाद जो है यहाँ से ये जो है सबसे पहले ये जो 2 पॉइंट पीछे वाला साइड रहता है वो सोल्डिंग करके खींच ले, वो बाहर आ जाएगा। उसके बाद बचा आगे का 3, 1 2 3, उसके बाद वे तीनों सोल्डिंग करके खींच ले। सबसे आसान तरीका, ये ट्रिक है आईसी निकालने का। ये देखिए निकल गया ये हमारा आईसी, और मैं इसमें जो है नए वाला आईसी लगाने वाला हूँ। तो ये देखिए काफ़ी आईसी जो है जल गया हुआ था, ये देखिए किस तरह से जला हुआ है, ये देखिए। और ये जो है ये भी फुला हुआ है आईसी बीच में, ये देखिए। अब मैं नया वाला आईसी इसमें लगाने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं इसका जो है प्रिंट है, प्रिंट को साफ कर लेता हूँ। इसमें देखिए पेस्ट लगा करके प्रिंट को मैं साफ करता हूँ। तो ये देखिए पिन किस तरह से हमारा साफ़ हो गया, फ्रेश हो गया है। अब दूसरा पिन मैं प्रेस करता हूँ। तो ये देखिए दूसरा पॉइंट भी हमारा, दूसरा आईसी का पॉइंट भी फ्रेश हो गया है। मैं नया आईसी लगा करके दिखाता हूँ। ये देखिए ये 2030 आईसी है, ये देखिए। तो मैं इसको लगाने वाला हूँ।
तो सबसे पहले मैं इसको देखिए ब्लेड से, नया आईसी है, इसको ये देखिए रगड़ लेते हैं। ये भी आईसी को इसमें जो है ऐसे करके डुबा देते हैं और ये जो है लगा देते हैं उस पर। बंद कर। तो ये देखिए आईसी को बैठा दिए हैं, ये दो आईसी को अच्छे तरह से। और मैं इसको इधर पॉइंट जो है सोल्डिंग कर लेता हूँ, यहाँ इस पॉइंट को सोल्डिंग कर लेता हूँ। सबसे पहले पेस्ट लगा देते हैं, अच्छे से सोल्डिंग हो जाए। ये देखिए पेस्ट लगा लिए हैं। अब मैं इसको सोल्डिंग कर लेता हूँ। ये देखिए एक पॉइंट हो गया, अब दूसरा पॉइंट। दूसरा पॉइंट हो गया, अब तीसरा पॉइंट। हो गया, अब चौथा पॉइंट। अब बचा है पांचवा। ये देखिए सोल्डिंग हो चुका है। अब मैं इसको टेस्टिंग करके दिखाने वाला हूँ। देखिए ये जो है, ये पिन जो है जोड़ लेता हूँ। ये देखिए, तो ये जो है ये पिन हमारा जो यहाँ का है, ये हो गया। और ये पिन में लगा देता हूँ, ये पिन हो गया। और ये जो पिन है ये हो गया बांस का सॉकेट, बांस का ये हो गया बांस का। ये देखिए अब मैं इसको टेस्ट कर लेता हूँ। ये देखिए हमारा जो होम थिएटर है हारमोन का, ये हमारा रेडी हो गया है। ये देखिए बज रहा है, ये देखिए रेडी हो गया है। ये देखिए बज रहा है होम थिएटर। ये देखिए आवाज देख रहे थे, काफी बहुत सारा इसका अच्छा आवाज है। मंदार आप लोग इसी तरह से आसानी से घर में इसको रिपेयर कर सकते हैं। और जो भी प्रॉब्लम है हमें बताएं कमेंट में। और ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें।
और हमारा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्त।